दंडनाट पावन किशोर चंद्रशेखर बिल्लरी। कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में गुन संग छाया। क्या हुआ, नहीं गिरा ना? मैं भी 20 सेकंड से देख रहा हूँ पर नहीं गिरा। आप भी अपने दोस्तों को भेज दो, उनका भी टाइम पास हो जाएगा।